आज हम जर्मन शेफर्ड के बारे में जानेंगे। ये कुत्ते की एक बड़ी नस्ल है। आपको मैं बता दूं कि ये जर्मनी मूल के होने की वजह से इसका नाम जर्मन शेफर्ड पड़ा है। आमतौर पर लोगों में जर्मन शेफर्ड नस्ल बहुत ही ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। इनकी वजह इनकी ताकत, बुद्धि और आज्ञाकारिता है, जिनकी वजह से इसे ट्रेन करना बहुत ही आसान होता है और इन्हीं वजहों से लोग इन्हें पालते हैं। इसका इस्तेमाल खोज और बचाव जैसे कार्यों में किया जाता है। पुलिस और आर्मी वाले भी इसका इस्तेमाल करते हैं। एक्सप्लोरर VIS को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसे ही प्रकृति से जुड़ी जानकारी पाने के लिए।